नमस्कार, अपने बारे में इंट्रोडक्शन दीजिए, फिर बताइए इनके बारे में। मिस ग्रैंड इंटरनेशनल मेरी जी। बहन, वो एक बहुत अमेजिंग टैलेंटेड पर्सन जी। है। वो एक आर्टिस्ट है, वो इतना पेंटिंग करती है, वो सॉन्ग्स लिखती है। बचपन से ही वो सब कुछ जो कर सकती है, स्कूल में, पढ़ाई में, क्रिएटिविटी में, वो हमेशा नंबर 1 है। जॉब तो हैगी हाँ, पंजाबी तो बोलूँगी बट मैं पंजाबी में ये सबसे ज़रूरी बात बोलना चाहती हूँ, हर मैदान फतेह। बिल्कुल फतेह। जहाँ भारत के लोग चले गए वहाँ हर मैदान फतेह ही होगा। पैजेंट्स करना चाहती है, वो मिस इंडिया का क्राउन घर लेकर आना चाहती है। और जब वो मुझे बोला, मुझे पता था कि वो कुछ भी कर सकती है अगर वो चाहती है। और अब वो पहले टाइम इंडियन हिस्ट्री में ये गोल्डन क्राउन लेकर आई है, और ये बहुत बहुत बड़ी बात है, ये हिस्टोरिकल बात है। ये पहली लड़की है जिसने ये किया है। बस मुझे ऐसा लगा जैसे पूरी इंडिया की ताकत मेरे साथ ही रहता है, और ये बात बिल्कुल सही है। हमारे इंडिया में इतना टैलेंट है, इतना कल्चर है, और हर जने को अपनी दिल की बात सुननी चाहिए। अब आप मुझे बहुत जल्दी बॉलीवुड में देखोगे, एंड आई होप कि मैं अपने टाइटल को यूज़ करूँ इंडिया को और उठाने के लिए, चाहे वो हुआ NGOs एंड चैरिटीज़ के साथ काम करने के साथ, चाहे पॉलिटिक्स में जाकर, बट डेफिनेटली हमेशा भारत का नाम ऊपर रखो। जीतने से भी ज़्यादा, उस दिन से भी ज़्यादा मुझे आज खुशी हुई है, बिकॉज़ घर आने का और सबके साथ सेलिब्रेट करने की जो खुशी है, उसके लिए मेरे पास शब्द भी नहीं है। मैं बहुत खुश हूँ यहाँ जलंधर में आकर, अपनी फैमिली से मिलकर, अपने नेबर्स से मिलकर, अपनी कम्युनिटी से मिलकर, बिकॉज़ ये मैंने किया है हम सभी जनों के लिए। ये मेरा क्राउन नहीं, ये हम सभी का क्राउन है। पूरी दुनिया इंडिया के बारे में बात कर रही है, पूरी दुनिया से हमारे फैंस हैं जो इंडियन कल्चर के बारे में सीख रहे हैं। मैंने दिवाली भी मनाई थाईलैंड में, गुरपुरब भी मनाई, हर जगह इंडियन कल्चर के बारे में लोग बात कर रहे हैं, और ये सिर्फ इस क्राउन की वजह से है। आपका प्रेरणा स्रोत क्या है, किससे इंस्पायर हुए हो? मैं अपने पेरेंट्स से इंस्पायर हुई हूँ। देखो, मेरे डैड ने आज ये सब कुछ मेरे लिए अरेंज किया। उन्होंने मुझे हर चीज़ में सपोर्ट की, चाहे मैंने उनसे जो मर्ज़ी मांगा, मैंने उनको बोला ये मेरा बड़ा ड्रीम है। इन्होंने मुझे डे 1 से सपोर्ट किया, मुझे सिखाया कि इंडिपेंडेंस क्या होता है, फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस क्या होता है। एज अ वुमन आप अपनी ड्रीम्स को फॉलो करो। उन्होंने मुझे ये शिक्षा दी। ये जीतना आसान नहीं था, बट भारत की ताकत के साथ ही जीत पाई हूँ मैं। बहुत 3 सालों से दिक्कतें ही हैं, और आज जाकर मुझे क्राउन और मिला। जो वीडियो देख रहे हो, लड़कियों का क्या संदेश, खास संदेश देना चाहते हो? ये संदेश सिर्फ लड़कियों के लिए नहीं, बट लड़कों के लिए भी है कि आप अपनी दिल की आवाज़ सुनो, अपने ड्रीम्स को फॉलो करो, कभी किसी की बात मत सुनो, नो मत सुनो। आप काम करते रहो, और एक दिन आपको मेहनत और सब्र का फल ज़रूर मिलेगा। जी, शुक्रिया जी बहुत। थैंक यू सो। और ये मेरी बिगेस्ट इंस्पिरेशन है। मैं जो भी करती हूँ, मैं इससे पूछ के ही करती हूँ, क्योंकि ये मेरी गुरु है। जी, और फैमिली वालों को कितना साथ रहा? बहुत ज़्यादा। मेरे मॉम और डैड, आप देख ही सकते हो वो कितने सपोर्टिव है। हाँ जी, सबसे पहले बहुत बहुत कांग्रेट्स आपको। जी, मैं पूछना चाहूँगा कि आपने काफ़ी कंट्रीज़ में आप गए हो, वहाँ का सिस्टम देखा है, आप अपने हिंदुस्तान से बहुत ज़्यादा प्यार करते हो, तो बेसिकली अगर कंपैरिजन किया जाए हिंदुस्तान में कौन कौन सी और इम्प्रूवमेंट आप देखना चाहते हो? पॉलिटिक्स की बात करें, क्राइम की बात करें, स्टडी जो सिस्टम है तो उसकी बात करें, तो आपका क्या सपना है? मैं अपने भारत को बहुत ज़्यादा प्यार करती हूँ, बहुत ज़्यादा, और इसी सपोर्ट की वजह से, बिकॉज़ मैं चाहती हूँ कि भारत का नाम रोशन हो पूरी दुनिया में। मुझे ऑब्वियसली दिखता है कि हमारी कंट्री में काफ़ी इम्प्रूवमेंट्स भी हैं करने के लिए। जीतने से पहले मैंने कोशिश की अपने टाइम के साथ, मैं चैरिटीज़ के साथ काम करूँ, है ना। जो हमारे कंट्री में इतने ज़्यादा लोग हैं, मिलियंस ऑफ पीपल जो पावर्टी में रहते हैं, पावर्टी लाइन के नीचे रहते हैं, उनको रिसोर्सेज नहीं मिलती, जो बेसिक नीड्स हैं वो उनकी पूरी नहीं होती, जो है वाटर, फूड, एजुकेशन एंड घर रहने के लिए। इतने बच्चे हैं जिनको अपॉर्चुनिटीज़ नहीं मिलती, बिकॉज़ वो पावर्टी लाइन से नीचे रह रहे हैं। मैं चाहती हूँ कि इनके लिए हम सभी काम करें, इनको अपलिफ्ट करने के लिए। हमारी कंट्री आगे तभी बढ़ेगी जब हम हर जने को अपॉर्चुनिटी देंगे, जब आगे जाकर एक और लड़की होगी जो क्राउन जीत सकती है इंडिया के लिए, जब एक छोटा बच्चा क्रिकेटर बन सकता है,
जब उनको एजुकेशन मिलेगा, खाना मिलेगा, पानी मिलेगा, तभी वो आगे जाकर कुछ कर पाएंगे हमारी कंट्री के लिए। एंड इसलिए मैं अपनी तरफ से, मुझे जब ये ताज मिला है, मुझे जो रिस्पॉन्सिबिलिटी मिली है, मैं अपनी जो आवाज़ है उसको हमेशा इन कॉजेज़ के लिए यूज़ करूँगी, बिकॉज़ मेरा रिस्पॉन्सिबिलिटी है। मैं एक इंडिया की एम्बेसडर हूँ ग्लोबली। मैं चाहती हूँ कि अपने पोजीशन को इन्हीं कॉजेज़ के लिए यूज़ करूँ। आगे जाकर आई होप अगर मेरा पॉलिटिक्स में भी कहीं रोल मिले मुझे, तो मैं जो भी करूँगी अपने देश के लिए, अपने लोगों के लिए, उनको अपलिफ्ट करने के लिए करूँगी। मैं 2 सवाल इकट्ठे पूछूंगा। हाँ जी। आजकल की जो यूथ है फास्ट फूड की शौकीन है, आपकी डाइट क्या है, आपका जो सीक्रेट्स क्या है, आपकी जो दिनचर्या कैसी रही है, उसके बारे में बताइए। आजकल की यूथ एक्चुअली बहुत ज़्यादा फास्ट फूड खाती है। मेरे मॉम जो है वो एक न्यूट्रिशनिस्ट है, फिटनेस ट्रेनर है। उन्होंने मुझे जब से मैं छोटी थी गुड फूड का मतलब सिखाया। हमेशा जो हमारे मॉम्स खाना बनाते हैं उससे ऊपर कुछ नहीं होता है इस दुनिया में। आप देख लो, मैं पूरे वर्ल्ड में ट्रैवल कर चुकी हूँ। सबसे अच्छे रेस्टोरेंट में या होटल में मुझे खाना खिला दो, मुझे फिर भी घर के खाने की याद आएगी हमेशा। अब मैं जलंधर वापस आई हूँ तो मुझे सबसे ज़्यादा याद आ रही थी कि मैं घर का खाना खाऊँ इतने महीनों के बाद। बिकॉज़ सच में जो आपको न्यूट्रिशन एंड प्यार घर के खाने में मिलेगा वो कहीं नहीं मिलेगा। सबके लिए मैं ये नहीं बोलूँगी कि कोई डाइट टिप्स है, बिकॉज़ कोई परफेक्ट बॉडी नहीं है। आप हेल्थी बनने की कोशिश करो, न्यूट्रिशियस खाना खाओ, अच्छा खाना खाओ, घर का खाना खाओ। बिकॉज़ जो आपके मॉम आपके लिए फूड बनाएंगे वैसा खाना कोई नहीं बना सकता। फास्ट फूड इज़ नॉट हेल्थी, इट्स नॉट गुड फॉर यू। उसको कोशिश करो कि आप अवॉइड करो। ये मैंने डेफिनेटली अवॉइड किया था। जो सीक्रेट है एक सीक्रेट नहीं है, सबको मालूम है ये तो। कोई और सीक्रेट बताना चाहोगे? सुबह तड़के कितने बजे उठते थे, कुछ आप कितने गॉड बिलीवर कितने हो उसके बारे में? सुबह मैं उठती हूँ नॉर्मली कंपटीशन के टाइम अराउंड 4 AM एंड सोती भी बहुत लेट थी, 2-3 बजे तक सोती थी। सो रात में मुझे नॉर्मली 1 से 3 घंटे मिलते थे सोने के लिए। और अब मैं बहुत यूज्ड टू हो गई हूँ कि इतने स्लीप में मैं अपना पूरा दिन निकालूँ। बट अगर आपका ड्रीम है, हार्ड वर्क करना ही पड़ेगा। मैंने कभी ऐसे गिना नहीं कि मैं सिर्फ इतना सोई हूँ, मैं काम नहीं कर पाऊँगी। आपको रोज़ यू हैव टू शो अप, यू हैव टू गिव योर बेस्ट एवरी डे। एंड हाँ जी, मैं भगवान में भी बहुत बिलीव करती हूँ। भगवान मेरे साथ रहे हैं इस पूरी जर्नी में। मैं हमेशा बोलती हूँ कि अगर आप अपना मन साफ़ रखोगे और दिल साफ़ रखोगे तो भगवान आपको सब कुछ देंगे। हमें एक अच्छा इंसान बनना है, ये सबसे ज़रूरी चीज़ है। अपने धरती को रिस्पेक्ट करो, लोगों को रिस्पेक्ट करो, जानवरों को रिस्पेक्ट करो और भगवान आपको सब कुछ देंगे। जो कल अपनी सिस्टर बता रही थी 7 बिलियन रखी हुई है अपने, उसके बारे में? हाँ जी, 7 भी नहीं, 9 बिलियन रखी हुई हैं। 2 डॉग्स है घर में। हमने घर में सारे जानवर हम रख चुके हैं। हमें कोई भी जानवर मिलता है अगर सड़क पर जिसके चोट लगी हुई है, हम उसे घर लेकर आते हैं, उसका ख्याल रखते हैं। हमने रैबिट्स रखे हैं, टर्टल्स रखे हैं, स्नेक रखा था, एक ईगल रखा था, एक मंकी भी रख चुके हैं घर में। एंड मंकी भी रख चुके हैं घर में। एंड एक लंगूर को भी रेस्क्यू किया था हमने, वो वाइल्ड लाइफ में ऑब्वियसली छोड़ दिया। बहुत एनिमल्स रख चुके हैं घर में, बिकॉज़ ये प्यार होता है। ये ह्यूमंस की धरती नहीं है, हम भी गेस्ट्स हैं इधर। हम इसे ट्रीट करते हैं जैसे ये हमारा प्लैनेट है और बाकी सब हमारे प्लैनेट में आए हैं। नहीं, हम सभी का प्लैनेट है, हम सभी इकट्ठे रह रहे हैं। हमको अगर हमारी सड़कें बनी हैं, शहर बने हैं, तो जो बाकी एनिमल्स हैं उनके लिए हमको जगह बनाना है, हमें उनकी केयर करनी है। ये बहुत ज़रूरी चीज़ है। और मैं एनिमल्स में के लिए बहुत ज़्यादा मैं प्यार रखती हूँ। तो मैं चाहती हूँ कि आगे भी मैं एनिमल्स के घर बनाने के लिए, उनको अपलिफ्ट करने के लिए काम कर पाऊँ। बहुत बहुत शुक्रिया, आपके भविष्य के लिए बहुत शुभकामनाएं। थैंक यू सो मच। मैं राजेश अग्रवाल, फादर ऑफ रेचल गुप्ता, सभी मेरे दोस्त, मीडिया पर्सन्स, प्रेस वाले, मेरे भाई जो जलंधर शहर और दूर दूर से आए हैं, मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुजार करता हूँ। कल भी आप लोगों ने इसकी जो परेड हुई रेचल की हो,
होम वेलकम की जो परेड हुई उसमें आपने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया और इस पंजाब की बेटी को, भारत की बेटी को, हिंदुस्तान की बेटी को आपने सर आंखों पर बैठाया। मैं आपका अपने परिवार की ओर से बहुत बहुत धन्यवादी हूँ। मैं इस होटल मैनेजमेंट का भी बहुत आभारी हूँ जिन्होंने यहाँ पर हमें बुलाया। पार्क इन बाय रेडिसन, ये पहली बार ही है इस हॉल में आप लोग आए हैं, आज ही इसकी ओपनिंग हुई है और ये पहला हमारा सौभाग्य है कि आप लोग भी आए हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि बचपन से ही ये रेचल जो है 20 साल की है, इसके साथ इसकी बहन बैठी है रिया गुप्ता, शी इज आल्सो मॉडल, 18 साल की है। उसके साथ मेरी जो धर्मपत्नी है जेनिफर गुप्ता वो बैठे हैं और झांची साहब जो सब ऑर्गेनाइज कर रहे हैं और मेरे सारे दोस्त मित्र। बचपन से ही इसको एक शौक था, जैसे पिता होता है, जब भी इसका जन्मदिन होता था मैं इसके सिर पर, इसके जन्मदिन पर एक छोटा सा मुकुट रखता था और बड़ी ऊंची आवाज में कहता था, जैसे भगवान की तरफ से मुझे इंट्यूशन हो गई थी कि मिस रेचल गुप्ता मिस इंडिया। तो वो ऐसा हो गया कि इसके दिमाग में बैठ गया कि मैंने ये करना। हर जन्मदिन पर दोनों बेटियों के सिर पर ताज रखता था। उसकी फोटोज हैं, क्लिप्स हमने डाली हैं और बचपन से लेके ये चलता ये कार्रवाई। और सन 2020 में 22 में इसने मेरे को बोला कि पापा आप मेरे पास बैठो। मदर को भी बिठाया और इन्होंने बोला कि हम लोग जो है, मैं मुंबई जाना चाहती हूँ। बहुत इंटेलिजेंट बच्चे, ट्रिपल स्टार लेने वाले, हर स्कूल में पेपर अपना 1.5 घंटे में खत्म कर लेती, कहती बाहर नहीं निकलने देते। तो मैंने बोलना आपने बैठना है, एक नंबर भी नहीं कटना चाहिए, रिवाइज करो फिर आना है। इनको डांट पड़ती तो ये बैठते, जैसे भी होता है इनको बाहर भेज देते वो। फिर तो सारे स्कूल के कंपटीशन ये जीतती, सारे स्कूल के जितने इनाम होते, चाहे मेयर वर्ड था चाहे कैम्ब्रिज इंटरनेशनल था। तो पेरेंट्स बीच में एक होता है कि कोई बच्चियां ਨੂੰ देई जा रहे हो इनाम, ਤੇ ਮੈਂ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਇਨਾਮ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕਰਨ ਦਿਆ ਕਰੋ ਔਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ बहुत हैप्पी हैं ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਨਾ ਇਹ ਅੱਗੇ ਵਧਣਾ चाहते हैं, क्योंकि इन्हीं बच्चों से वो स्टेज कंडक्ट कराते थे। ये छोटे छोटे थे लेकिन इनकी बोलबानी, इनकी मदर ने इतनी मेहनत की है इनके ऊपर, तो ये बिल्कुल ही पूरी बड़ी स्टेज को संभाल लेते थे। आई एम प्राउड ऑफ देम कि बहुत ही इंटेलिजेंट और वो बच्चियां हैं। फिर जब मेरे को और मेरी वाइफ को बोला कि हमने बॉम्बे जाना है तो मैं एकदम चकरा गया। फिर मेरे को याद आया कि मैं मंदिर में तो यही भाषण देता हूँ, गीता मंदिर का मुख्य सेवक हूं मैं, कि जिधर बच्चे जाना चाहते हैं उन्होंने उधर जान दो, फोर्स ना किया करो। फिर मेरे को वो याद आई तो मैंने बोला ठीक है। 20 बार मैं गया इसके साथ मुंबई, इसने 1 क्राउन जीता। फिर मिस इंडिया सुपर टैलेंट ऑफ द वर्ल्ड बनी। फिर इसको इंडिया को रिप्रेजेंट करने ये पेरिस गई, वहां पर 60 कंट्रियों को इसने हरा के वो क्राउन 10 साल के बाद हिंदुस्तान में वापस लेकर आई और वादा करके गई एयरपोर्ट पर प्रेस वालों के सामने कि मैं ये क्राउन जो है लेकर आऊंगी अपने शहर में, जलंधर में, गुरुओं की धरती पर, अपने पंजाब में, अपने जलंधर में लेकर आऊंगी। और लेकर आई। बहुत बड़ा स्वागत हुआ इसका दिल्ली एयरपोर्ट पर। फिर भी ये लगी रही। अब 2023 में मिस यूनिवर्स में सिलेक्ट हुई लेकिन एग्रीमेंट नहीं अच्छा था, छोड़ दिया। 24 में इसने फिर से मिस जो ग्रैंड इंडिया बनी जयपुर में, और वहां पर पूरे हिंदुस्तान की लड़कियां थी, उसमें से एक लड़की गई हिंदुस्तान को रिप्रेजेंट करने, और वो आपकी जलंधर की, आपकी अपनी बेटी, पंजाब की बेटी, हिंदुस्तान की शान रेचल गुप्ता थी, जिसको इंडिया ने भेजा जाओ वहां जाके आप कंपीट करो। तो इसने 90 कंट्रीज से लड़कियां आई थी, ऑल ओवर द वर्ल्ड, मैं भी, हम भी वहां थे। तो इसने आखिरकार 25 दिन कंपटीशन चला और इसने 25 दिन में ये खिताब अपने सिर पर लिया और ये क्राउन सजाकर, गोल्डन क्राउन, जो कि पहली बार हिंदुस्तान की धरती पर आया है। कोई भी एक्ट्रेस या कोई भी हमारी लड़की नहीं जीत पाई थी, इसने उसको कर दिखाया। और ये वादा करके गई थी, घर पे मेरे पास फुटेज है आप सबका ही, जिसमें इसने बोला था
कि मैं गोल्डन क्राउन लेकर ही आऊंगी। कई बार सरस्वती होती है और इसने वो जीता। हमेशा जब भी एयरपोर्ट पर उतरती है धरती को सलाम करती है, चूमती है। भगवान श्री कृष्ण की भगत है और उसके बाद गोल्डन टेम्पल के जाके माथा टेक के ही जाती है जहां भी जाती है। और जब पंजाब को भी इसने रिप्रेजेंट किया तो फार्मर को रिप्रेजेंट किया, जब थाईलैंड में इसने रिप्रेजेंट किया तो गंगा माता को किया रिप्रेजेंट। और इसने बोला कि क्लीन गंगा, ग्रैंड गंगा, और वो मैसेज दिया कि हजारों करोड़ों लोगों को गंगा माता पानी देती है, हम उसको पूछते हैं। इसके हाथ में मोली बांधी हुई है। सभी पैंजट वालों ने बोला कि ये मोली को खोल दे, लेकिन इसने उसको बांध के रखा कि मेरे संस्कार है, मेरा धर्म है, मैंने ड्रेस के साथ जाती है या नहीं जाती, बहुत मैं इसको बांध के रखूंगी। और भगवान ने उसका फल दिया। तो मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ। आपने बहुत अच्छा किया, आप आए हैं। तो आप जो भी सवाल हैं आप पूछ लीजिए। आप अपने फैमिली से टाइम निकाल कर इधर आए हो मेरे लिए, आई एम सो थैंकफुल। कल भी जो सब जने आए थे परेड पर मुझे सपोर्ट करने के लिए, मुझे घर पर वेलकम करने के लिए, मैं सबका बहुत बहुत शुक्रिया करती हूँ। जो फीलिंग मुझे घर पर आकर मिली है वो सबसे अच्छी है, सबसे अच्छी फीलिंग जीतने से भी ज़्यादा। एंड मैं बहुत खुश हूँ कि हम सब इधर आज इकट्ठे सेलिब्रेट कर रहे हैं, बिकॉज़ ये हम सभी की जीत है। मुझे याद है मेरे जाने से भी पहले मिले थे, काफ़ी लोगों को मैं रिकग्नाइज कर रही हूँ। एंड मैं बहुत खुश हूँ कि जीतने के बाद आप सभी के साथ हम इकट्ठे ये नई जीत इंडिया की तरफ से सेलिब्रेट कर सकते हैं। थैंक यू। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਜਲੰਧਰ ਦੇਖਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਵੱਲੋਂ ਬਹੁਤ-ਬਹੁਤ ਪਿਆਰ ਭਰੀ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਲੰਧਰ ਦੀ ਆਪਣੀ ਬੇਟੀ ਰੇਚਲ ਗੁਪਤਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਖਿਤਾਬ ਜਿੱਤ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮਤਲਬ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਪਹਿਲੀ, ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਦ ਫਸਟ ਪਰਸਨ ਫਰਮ ਇੰਡੀਆ ਜਿਹੜੀ ਮਿਸ ਗ੍ਰੈਂਡ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਦਾ ਖਿਤਾਬ ਜਿੱਤੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਖਿਤਾਬ ਹੈ ਇਸ ਵਿੱਚ ਆਲ ਓਵਰ ਦ ਵਰਲਡ ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕਰਦੇ ਹਨ ਐਂਡ ਅਰਾਊਂਡ 70 to 80 ਕੰਟਰੀ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਸ਼ਨ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਐਂਡ ਰੇਚਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਦ ਫਸਟ ਇੰਡੀਅਨ ਟੂ ਵਿਨ ਦ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਖਿਤਾਬ ਹੈ ਇਨ MGI's ਹਿਸਟਰੀ। ਤੇ ਉਹਦੇ ਇੰਡੀਅਨ ਹੋਣ 'ਤੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਪ੍ਰਾਊਡ ਹੈ ਹੀ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਪੰਜਾਬੀ ਹੋਣ 'ਤੇ ਉਹਦੇ ਜਲੰਧਰ ਤੋਂ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰਾਊਡ ਹਾਂ। ਤੇ ਆਪਾਂ ਅੱਜ ਪੂਰੇ ਆਪਾਂ ਚਾਵਾਂ ਨਾਲ ਉਹਦਾ ਅਸੀਂ ਜਲੰਧਰ ਉਹਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕੀਤਾ। ਭਾਜੀ ਰੇਚਲ ਨੇ ਮਿਸ ਗ੍ਰੈਂਡ ਇੰਡੀਆ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿੱਤਿਆ ਸੀਗਾ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਫਾਈਨਲ ਜੀ ਸਟੂਡੀਓ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਅਗਸਤ ਵਿੱਚ, ਤੇ ਉਹ ਜਿੱਤ ਕੇ ਫਿਰ ਮਿਸ ਗ੍ਰੈਂਡ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਵਿੱਚ ਨੇ ਪਾਰਟਿਸਿਪੇਟ ਕੀਤਾ, ਜਿਹਦੀ ਕਿ ਵਿਨਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਰੀਸੈਂਟਲੀ ਇਹਨੂੰ ਡਿਕਲੇਅਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਰਾਈਟ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਿਸ ਫੈਸ਼ਨ ਆਫ ਦੀ ਵਰਲਡ 2022 ਵਿੱਚ ਵੀ ਜਿੱਤੀ ਹੋਈ ਹੈ ਐਂਡ ਸ਼ੀ ਇਜ਼ ਕਰੰਟਲੀ ਟਾਈਡ ਵਿਦ ਲਾਰਾ ਦੱਤਾ ਫॉर 2 ਪੈਜੈਂਟਸ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੋਈ ਇੰਡੀਅਨ ਜਿੱਤਿਆ। She is studying in an American college ਤੇ she has been a very studious student। ਇਹਦੇ ਹਮੇਸ਼ਾ A+ ਗ੍ਰੇਡਸ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਸੀਗੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਟ ਵਾਸ ਅ ਸਰਪ੍ਰਾਈਜ਼ ਫॉर ਐਵਰੀਬਾਡੀ ਜਦੋਂ she chose the line। ਬਟ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵਿੱਚ ਐਕਸਲੈਂਸ ਨੇ ਅਚੀਵ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸੇਮ ਐਕਸਲੈਂਸ ਇਸ ਫੀਲਡ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਚੀਵ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਜੀ ਸਰ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਆਪਣੀ ਇੰਟਰੋਡਕਸ਼ਨ ਦੇ ਦਿਓ। ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਤੇਜਸਵੀ ਮਨਹਾਸ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਮਾਡਲ ਟਾਊਨ ਦਾ ਵਾਸੀ ਹਾਂ। ਜੀ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਔਰ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਦੋ ਸ਼ਬਦ ਕਹਿ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਵਿਜੇ ਗੁਪਤਾ, ਮੈਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਆਪਣਾ ਰਜੇਸ਼ ਜੀ ਦੀ ਬੇਟੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉਹ ਆਪਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਗੇ ਵਧਣ ਔਰ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਮ ਰੋਸ਼ਨ ਕਰਨ। ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ ਬਹੁਤ। हम उधर 75 लड़कियां थी, 75 लड़कियों जिन्होंने लाखों लड़कियों को से जीत कर वो उधर आए हैं अपनी कंट्रीज़ को रिप्रेजेंट करने के लिए। इट्स नॉट एन ईजी कंपटीशन, है ना। मेरे पास ऑब्वियसली पूरी भारत की स्ट्रेंथ थी, हमारे कल्चर के संस्कार थे, इसलिए मैं बहुत ग्राउंडेड रह पाई इस कंपटीशन के दौरान। बट हर रोज़ कंपटीशन में रहना, हर रोज़ इतनी एनर्जी लाना इजी नहीं है, बिकॉज़ रात को नींद भी नहीं मिलती, 2-3 घंटे मिलते हैं सोने के लिए, खाना खाने के लिए कभी टाइम नहीं होता। आप हर समय पर आप इंटरव्यूज़ कर रहे हो, मीडिया के साथ इंटरेक्ट कर रहे हो, आप इंटरव्यूज़ कर रहे हो ऑर्गेनाइजर्स के साथ, आप शो की जो प्रेपरेशंस होती हैं वो बहुत लंबी होती है। सो इट्स अ वेरी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस ऑनेस्टली। हर छोटी चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है, हर रोज़ आपको एक बेटर वर्जन बनना है अपने सेल्फ का, राइट। आप कहीं भी 1 सेकंड के लिए लैक नहीं कर सकते, हमेशा आपको इम्प्रूव करना है। सो बहुत मुश्किल प्रोसेस था। अगर आप मुझे आज बोलोगे कि जाके दोबारा सब कुछ करो,
मैं नहीं कर सकती, मेरे में एनर्जी नहीं है उसके लिए। बट आई एम रियली हैप्पी बिकॉज मेहनत का आपको हमेशा फल मिलेगा, और फल मेरे सिर पर बैठा हुआ है अभी। जो सब कुछ मेरे लिए, सारी अरेंजमेंट्स मेरी सिस्टर ने की। आपको पता है जो मेरा फिनाली का गाउन था वो अरेंज करने के लिए डिज़ाइनर के साथ वो इसने किया। इसने डिज़ाइनर से बात की, डिज़ाइन फाइनलाइज किया। हर रोज़ मेरे हेयर एंड मेकअप का टीम इसने फाइनलाइज किया। ये मेरी मैनेजर है, मेरी गुरु है, मेरी सिस्टर है, मेरी बेस्ट फ्रेंड है। एंड इसके बिना मैं ये क्राउन नहीं जीत पाती। ऑनेस्टली ये उसका क्राउन है, मेरा नहीं। मैं यही कहना चाहता हूँ कि जो लड़कियाँ हैं, जो बच्चियाँ हैं, उनको जन्म दो, उनको मारो ना माँ की कोख में। अगर हमने भी ऐसा किया होता तो आज मेरी बेटियाँ यहाँ ना होती, इनके सिर पर ताज ना होता। अगर ये मैसेज चला गया तो इस बेटी ने अपना सारा काम कर दिया जिसका सवाल किया गया। यही मैंने दिल्ली में बोला, यही मंदिर में बोलता हूँ कि बेटियों को जन्म दो, बेटियों को पढ़ाओ लिखाओ, और बेटियां आपका इतना ख्याल रखेंगी आप सोच नहीं सकते। आज की शाम का ये मैसेज पूरे वर्ल्ड को दे दो आप एक बार। आपकी आवाज़ बुलंद होनी चाहिए और ऐसा कर दो कि कोई भी अपनी बेटी को कोख में ना मारे। ऐसी बेटियां आपने देखा कहाँ कहाँ हमारी बेटियां पहुंची हैं, तो उनको जन्म दो। मेरा स्कैनिंग सेंटर है, लेकिन हमने अपने स्कैनिंग सेंटर में नहीं गए, ठीक है। हमने जो है भगवान ने दिया, तो आज देख लीजिए उसका रिजल्ट। यही मैसेज है मेरा। थैंक यू। मैं गिन भी नहीं सकती, शुरुआत 3 साल पहले हुई थी मेरी इस फील्ड में। एंड हर रोज़ एक स्ट्रगल होता है, एक भी नहीं, हर रोज़ इतने स्ट्रगल्स होते हैं। बिकॉज आपको कभी नहीं पता कि आपको ये अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि नहीं, आपको एंड में जाके क्राउन मिलेगा कि नहीं, सक्सेस मिलेगा कि नहीं, आपको नहीं पता। और आपको आंखें बंद करके हर रोज़ काम करना है, ना जाने कि आपको ये फल मिलेगा कि नहीं। इसलिए बहुत ज़्यादा स्ट्रगल्स थी। जीतने के लिए आपको इतनी चीज़ें सीखनी पड़ती हैं, आपको अपने आप का बेस्ट वर्जन बनना पड़ता है जिसमें एक भी कमी ना हो। एंड वो रेचल बनने के लिए 3 साल लग गए। जो रेचल जिसका ड्रीम था, वो रेचल को इम्प्रूव करके मैं आज ये वुमन बनी हूँ जिसे ये क्राउन मिला है। एंड स्ट्रगल्स ने लेकिन कभी मुझे पीछे नहीं पकड़ा, मुझे आगे पुश किया। बिकॉज़ उन्हीं स्ट्रगल से मैं हर रोज़ सीखती हूँ, उन्हीं स्ट्रगल से मुझे इंस्पिरेशन एंड मोटिवेशन मिलता है आगे जाकर काम करने के लिए। Who's inspired you? It's my family. They are the most inspiring. My parents are both entrepreneurs and businessmen. My sister is a magical human being, and they've been my inspiration from the beginning because I'm inspired by their hearts. They're such wonderful people, and I hope I can live up to the legacy of goodness that they've created. I've only ever wanted to be as good and as pure as they are. They have inspired me to be strong, independent, fearless, and honest, and I hope that I can continue to make them proud in that way. कितना स्ट्रगल आपको करना पड़ा? That I want to make them all come true in the future. You will definitely see me making my debut in Bollywood in 2025, which I'm really excited about because Bollywood is known all over the world, and it's so exciting to be a part of the group of people who are telling Indian stories all across the world. I also want to continue my work with NGOs and charities in India and in all parts of the world because I've been given this huge platform and huge responsibility as an ambassador of India to improve our country and to help up-level the citizens of our nation. I also hope that in the near future you will see me working in politics because I think that's where I'll be able to make a lot of the change within our system. And I've never been a woman who limits herself or confines herself to one dream. So you will definitely see me all over doing all sorts of things, but everything in the name of India. Message of people who's watching. My message is that you can make your dreams come true simply by believing in yourself and working hard. When I had this dream, it was an impossible task for me. It was so far away. It was so far from my reality. But by focusing on the next step and going slowly, step by step, I became closer to my dream. And although it took 3 years, which is not a short amount of time,
I'm here today, and it's only because I believed in myself every single day. You can do that too. You can make all your dreams come true, no matter what you want to be. If you keep your heart pure and you work hard every day, there is no star that is too far away for you to reach. The finale day, I told my mom at the beginning of that day, it doesn't matter if I win or lose, I feel like I've won. And that's the most important thing. The results did not matter to me. In my heart, I had won because I knew that I had worked so hard that every little detail was taken care of, and it didn't matter what the results were because in my heart, I was a winner. In the hearts of the people, I was their winner. And that day was the day I knew that no matter what happens, I am the winner.